अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये है होंडा 125 की स्विच है। इसका चाबी यानी की घूम चुका है, तो मैं दूसरी की यानी चाबी से मैं इसको सेट करूँगा। किस तरीके से दूसरी चाबी को एक स्विचो सेट करें। ये चाबी यानी की ये इस मोटरसाइकिल की है, तो इस की यानी चाबी को मैं इस स्विच पे सेट करूँगा। तो पहले मैं आपको दिखाऊंगा कि ये चाबी इस स्विच को ऑन नहीं करती। तो ये देखिए, तो मैं इसको सेट करूँ, तो सेट करने के बाद ये चाबी दोनों स्विच को ऑन करती है। तो ये देखिए, मैं दोनों चाबी यानी कि मैं इसको चेक करूँगा, ये ऑन नहीं करती। तो मैं इस स्विच को खुलवाऊँगा और आपको दिखाऊंगा कि दूसरी चाबी यानी की को किस तरीके से स्विच को सेट करें। तो ये देखिए, पहले मैं इसको खुलवाऊंगा और आपको दिखाऊंगा किस तरीके से दूसरी चाबी को स्विच को सेट करें। तो ये देखिए, बहुत आसान काम है। आपकी स्विच को चाबी घूम चुकी है, तो इस तरीके से ठीक करें। वीडियो को अंत तक देखिए ताकि ये वीडियो आपके सिखाने के लिए है। चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ये नए आने वाली वीडियो को आपको बर वक्त मिल सके। Waalaikumsalam. Awan bejan deh, sebentar tadi itu suku. Wah, wira siapa sih? Hah? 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 Bisa safe. Terus saya, ha? Udah pas yo, ganti pas terus yo, dia mau tekan lagi, tak apa pun kan? Ah, mas ganti pas terus saja. Terus